الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معكم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. محترم بزرگو، عزیز دوستو اور بھائیو، اللہ تبارک و تعالی یہود جو بنی اسرائیل کہلواتے ہیں ان کی شرارتوں کا بیان کر رہا ہے، اس لیے کہ حضرت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ منورہ پہنچے تو مدینہ منورہ کے اطراف اکثر یہود ہی رہا کرتے تھے، اور مکے اور مدینہ والے جو یہود نہیں ہیں وہ لوگ یہود کو بڑا سمجھتے تھے. میں سمجھانے کے لیے، جیسے بمبن کو ہندو لوگ بہت بڑا سمجھتے ہیں اور وہ جو یہود تھے ان کا اور آج کے جو بمبن ہیں ان کا بڑا گہرا تعلق، شجرا جسے بولتے ہیں، پیڑھی ڈھونڈتے چلے جاؤ گے تو یہود سے ملیں گے یہ لوگ. اس زمانے سے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے لے کر آج تک ان کا سلسلہ جڑا ہوا ہے سامیری کے ساتھ، یعنی گائے کی پوجا کرنا، گائے کو خدا سمجھنا، یہ سب سامیری نے شروع کیا، انہی کی نسلوں میں یہ لوگ ہیں. یہ 16 شرارت ہے، میں بتایا 40 شرارتوں کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں، 15 ہوا ہے گنے تو نہیں ترتیب سے، لیکن یہ 16 ہے. جب اللہ تبارک و تعالی حضرت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر قرآن پاک نازل فرمایا تو یہ جو یہود تھے ان کی کبھی کبھی مکے والوں سے مدینے والوں سے لڑائی ہو جاتی تھی. جب ہار جاتے وہ لوگ ایک کہا کرتے تھے، دیکھو ایک آخری نبی آنے والے ہیں، احمد نام ہے ان کا، ان پر قرآن نازل ہونے والا ہے، وہ جب آئیں گے تو اس وقت ہم تم کو بتائیں گے. اب ہار گئے ہیں، وہ دن آنے والا ہے کہ ہم ان کے آنے کے بعد ان کے ساتھ مل کر جب لڑائی کریں گے تم سب کو ختم کر دیں، اس وقت ہمارا غلبہ ہوگا. اب جب حضرت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آ گئے اور قرآن پاک بھی نازل ہونا شروع ہو گیا، جس کا حوالہ دے کر وہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اور لوگوں سے کامیابی کا اور جھنڈا اڑانے کا جو دعویٰ کرتے تھے، اب جب حضرت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور قرآن پاک آیا، او ہو، پورا جان بوجھ کر کیا بولنے لگے، نہیں یہ نہیں ہے وہ. اس لیے کہ وہ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ بنی اسرائیلی میں وہ نبی آئیں گے، وہ لوگ سمجھے، لیکن اتفاق سے بنو اسماعیل میں آ گئے. اب کیا ہوا، خاندان کا جھگڑا کھڑا ہو گیا. وہ بنو اسماعیل میں سے آئے ہیں، وہ پیغمبر نہیں ہیں، یہ قرآن اللہ کا کلام ہے. ولما جاءہم کتاب من عند اللہ، اور جب یہود کے پاس کتاب آئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سے، کون، قرآن پاک. اس کی ایک بڑی خوبی کیا، بہت ساری خوبیاں ہیں، یہ خوبی ہے مصدق لما معه، یہ قرآن تصدیق کرتی ہے، تصدیق کرتا ہے، سرٹیفکیٹ دیتی ہے. تمہارے پاس جو تورات ہے وہ بھی آسمانی کتاب ہے،
आदमी उस वक्त तक जन्नत में नहीं जाएगा जबकि जब तक के आसमानी किताबें जितनी भी हैं उन सब पर हमारा ईमान हो। तौरात, तौरात आज जो है वो तौरात नहीं, बहरहाल तौरात जो हजरत मूसा अलैहि सलाम पर नाजिल हुआ और इंजील जो हजरत ईसा अलैहि सलाम पर नाजिल हुआ, ये सब अल्लाह की किताबें बरहक, ऐसा यकीन होना ज़रूरी है वरना जन्नत मिलेगी नहीं, नऊज़ु बिल्लाह हमेशा जहन्नम में जाएगा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं वो किताब आई जो तस्दीक करने वाली है, उनके पास जो किताब है यानी तौरात की, ये दूसरी बात इस कुरान पाक की, वकानु मिन क़ब्ल यस्तफ्तीहून अलल्लज़ीन कफरू, और ये लोग कामयाबी मांगते थे, मदद मांगते थे अल्लाह तबारक व तआला के पास कुफार के मुकाबले में, क्यों कुफार से मुकाबला होता था, हार जाते थे, ये कौम हारने ही वाली कौम है। आज भी ये डायरेक्ट किसी के पास किसी के सामने जाकर हमला नहीं करेगी, इनडायरेक्ट ही करेंगे, इनके पास उतनी ताकत नहीं है। फलम्मा जाअहु मारफू, जब उनके पास वो चीज़ आ गई जिसको वो लोग खूब जानते हैं, कफरू भी, कहा नहीं हम नहीं मानते, नऊज़ु बिल्लाह, न मोहम्मद को मानते हैं न मोहम्मद पर नाजिल शुदा कुरान को ना मानते। तो अल्लाह ताला ने कहा फलानतुल्लाह अलल काफिरीन, अल्लाह की लानत हो, बर्बादी हो, तबाही हो कुफ्फार पर। अब क्या हुआ, लोग जब भी आकर पूछते कि भाई देखो इस वक्त मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिस दीन की तरफ हमें बुला रहे हैं, जिस कलाम को वो अल्लाह का कलाम बोल रहे हैं, क्या हुआ? और ये जो नबी हैं ये इनकी जो शक्ल व सूरत तौरात में है बताओ उनके बारे में, तो वो लोग क्या करते थे, नहीं भाई उन दूसरे उन्होंने ऐसे रंगे उन वैसे रंगे उन वैसे रंगे, अजीब अजीब जो तौरात में है उसे बदल कर, क्यों उनको तौरात पढ़ना नहीं आता है, वो अबरानी जबान में है वो, और अरब वाले पहले से पढ़े लिखे ही नहीं हैं, अरबी ही इनको नहीं आती। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अब ये लोग क्या समझते थे, ऐसा बोलकर हम माल लूटेंगे लोगों से, दीन की गलत बातें लोगों में फैलाएंगे तो उन्हें माल मिलेगा। मिसाल तौहीद जमात, मिसाल कादियानी, मिसाल आले कुरान, दीन में बिगाड़ पैदा कर कर लोगों के सामने जब आता है तो उनके पास पैसा बहुत बोल जाता है, ऐसा काम करेंगे तो ही पैसा मिलेगा। और मैं नाम लूँगा लेकिन दिल को ज़रा बुरा लगेगा, लेकिन हक एक बात, क्या दीन में गलत बातें जब लोगों में फैलाएंगे जेब भी भरेगा पेट भी भरेगा, बात पक्की याद रखो, लेकिन दीन बद जब दीन के सब सामने पेश करेंगे उसे फाका करना पड़ेगा, उसे तंगी बर्दाश्त करनी पड़ी, तकलीफों और मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा, आसमान से दस्तरखान नहीं उतरेगा। दीन का काम अगर वो अल्लाह को करने के लिए कर रहा है तो इसकी एक हदीस पता नहीं सुनाया कि नहीं सुनाया, सुनाया हूँ या नहीं सुनाया हूँ फिर से ना, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में आज, या रसूलल्लाह मुझे आपसे बड़ी मोहब्बत है, वाकईतन है बात पक्की है, नबी अलैहि सलाम ने फरमाया मिश्का शरीफ में हदीस है, हजरत से पूछ लेना, हजरत यहीं रहेंगे, बात याद रखो हजरत से पूछो, हजरत हजरत बोलना सही क्या नहीं क्या, वरना मैं आइंदा हफ्ता छोड़ डरे बगैर पकड़ो, काबिल घबराने की जरूरत, मैं जो बात करता हूँ किताब से ही करता हूँ, किताब से हरकत नहीं करता, बड़ों से सुना, बड़ों ने कहा, जो बोलूँगा आप पूछेंगे तो किताब से बता दो। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो बोल रहे हो सोच कर बोलो, बिल्कुल सोच कर, थोड़ी देर सब जगह कहा जी या रसूल मेरे आपसे मोहब्बत, फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बताओ जो बोल रहे हो ज़रा सोच के बोलो, कहा जी या रसूल बिल्कुल बात सही पकती है मुझे आपसे मोहब्बत, अगर तुम्हारी इस बात पर तुम सच्चे हो तो तुम फाका के लिए तैयार हो जाओ, तकलीफें तुम्हारी तरफ ऐसे आएंगी जैसे समंदर में मौज आता है, समंदर का मौज देखें कितना तेज आता है, ऐसे ही तकलीफें परेशानियां मुसीबतें तुम्हारी तरफ बहुत तेजी से आएंगी, किसी वजह से, मेरे से मोहब्बत करने से, मोहब्बत का नतीजा बिरयानी नहीं, पेट भरना नहीं, हलवा मांडा नहीं, फाका करना पड़ेगा।
समझतरो भी अनफुसुम, बहुत बुरा काम है, बहुत बुरी हरकत है जो कुछ कि उन लोगों ने अपने आप को बेचा किसके में, कुफर के बदले में, कुफर को लिया और अपने आप को बेच दिया। कौन थे वो लोग? अंबिया पर और किताबों पर ईमान रखने वालों में से थे, उसे बेच दिया और कुफर को खरीद लिया। बेचना खरीदना कब होता है? जबकि तो लोग गलत बातें बोलते हैं हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान में, और उसके बदले में उन्हें पैसा मिलता था, कवर मिलता था, सूटकेस मिलता था। ये सूटकेस पुरानी बातें हैं, बहरहाल सुनो ना क्या होगा। आजकल तो सूटकेस सब नहीं बोलते। क्या विमान सल्लल्लाहु बगियन, जो कुछ नाजिल किया अल्लाह ताला ने, हसद में आकर उन लोगों ने नहीं, हमें नहीं मानेंगे, हम तो ये समझ रहे थे बनु इसराइल में आएंगे, ये बनु इस्माइल में आ गए। हजरत इब्राहिम अला नबीना वालेही सलातु वस्सलाम के दो बेटे, एक बेटे हजरत इस्माइल अलैहि सलाम, 3 साल के बाद हजरत इसहाक अलैहि सलाम। हजरत इसहाक अलैहि सलाम की औलाद को बनी इसराइल बोलते हैं, और हजरत इस्माइल अलैहि सलाम से औलाद तो हुई बराबर आज तक भी, लेकिन बीच में नबी नहीं। इस्माइल अलैहि सलाम के बाद हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बीच में इस खानदान में कोई नबी, और जो नबी आए तकरीबन 40,000 वो इसहाक अलैहि सलाम के औलाद से हुए, उन्हीं को बनी इसराइल बोलते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अय्युनज़िलल्लाहु मिन फज़्लिही अला मन यशा मिन इबादी, अल्लाह तबारक व तआला अपना फजल जिस पर चाहते हैं उतार देते हैं अपने बंदों में। तो अब नबुवत बनू इस्माइल में से हजरत मोहम्मद रसूल अल्लाह तआला अलैहि वसल्लम को इनायत फरमाया, तो ये अल्लाह का फजल है, जिसे चाहे देते, जिसे चाहते थे, तुम जैसे चाहते हो वैसा वैसा नहीं मिलेगा। अब वो लोग जो जानबूझकर ठुकराया, जानबूझकर ठुकराया और हसद की वजह से ठुकराया, तो अल्लाह ताला ने कहा फबाऊ बिगज़बिन अल्लाह गज़ब, गज़ब बालाए गज़ब के मुस्तहिक हो गए, हकदार हो गए, बोलते नहीं हमें हकदार कर दो, किसी की जमीन रंगी उसका हक कर बोलना, वो एक सेल हो गया आज के ज़माने में, किसका की घर रंगा, मैं ये घर मेरा सिर बोलने दावा करने वाला हकदार, मैं ही हकदार उसका कर बोल। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं ये यहूद ये जो हरकतें करते हैं इसकी वजह से गज़ब बाला गज़ब के हकदार हो गए, फबाउ बिगज़बिन अला गज़ब, वलिल काफिरीन अज़ाबु मुहीन, और आखिरत में ऐसे लोगों के लिए बड़ी ही जिल्लत वाली अजाब है, अजाब मामूली नहीं, बहुत ही जिल्लत। अल्लाह अपने फजल से हम सबकी हिफाजत करो। अब यहां से 17वीं शरारत, जब उनसे कहा जाता है जो कोई ईमान लाओ, जो नबी आए हुए हैं और जो किताब तुम्हारे सामने फरिश्ते ला के उतार रहे हैं, तो लोग बोलते हम ना वो सब भी मालूम है, तौरात दूसरा कौन सा भी नहीं, हमें बोलते नहीं फुला हजरत हमना दूसरा कौन भी नहीं, वैसा साफ साफ हम ना तौरात वैसा अकील लहुम आमिनु बिमा अनज़लल्लाह, जब उन यहूदियों से कहा जाता भी ईमान लाओ जो अल्लाह ने नाजिल किया है ना कुरान पाक, कालू नुमिनु बिमा उन्ज़िला अलैना, तो उन लोगों ने कहा हम ईमान लाएंगे उस किताब पर जो हम पर नाजिल हुई है यानी तौरात पर, वयकफुरून बिमा वरा, और झुटला दिया उसके अलावा जितनी किताबें, यही इसी सूरह में इसी पारे में जरा आखिर में एक आयत है, जरा सुनो गौर से, अभी सुना देता हूँ। किसे बोलते हैं? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत को, और नसारा किसे बोलते हैं? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के उम्मत को। कुरान में अल्लाह ताला कहते हैं वकालत यहूद लैसत नसारा ला शय, यहूद बोलते हैं नसारा कुछ भी नहीं, बेकार किस्म के आदमी पूरे, वकालत नसारा लैसत यहूद ला शय, और नसारा कहते हैं कि यहूद कुछ भी नहीं, बेकार है, डस्टबिन में, वो हम यतलून किताब, हाल लेके वो तौरात पढ़ रहे हैं और ये इंजील पढ़ रहे हैं, तौरात में इनका जिक्र है, इंजील में जिक्र है, वो हम यतलून किताब, तो यहाँ वही चल रहा है, कहते नहीं हम उसे नहीं मानेंगे, वो हुवल हक, हाल ये कि ये हक है, ये कुरान हक है,
مصدقا لما معه, بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کی اس صفت کو دہراتا ہے. کیا تمہارے پاس جو کتاب ہے, تم جس کتاب کو لے کر دعویٰ کرتے ہو, فخر کرتے ہو, یقین قابل فخر ہو, لیکن اس وقت میں جبکہ پورے قرآن پر تمہارا, پورے تورات پر تمہارا ایمان, اور وہ کتاب جو تورات تمہارے پاس ہے وہ بالکل صحیح اور سچی ہے کہ خبر بھی یہی قرآن دیتا ہے. مصدق لما معه قل, اب اللہ میں فرماتے ہیں, نبی ذرا ان سے پوچھو, تورات پر تم ایمان لاتے ہو نا, تورات میں کہیں یہ لکھا ہے انبیاء کو قتل کرو؟ تورات میں کہیں لکھا ہے کہ انبیاء کو قتل کرو؟ پوچھو اے نبی ان سے, فلم تقتلون ما انبیاء اللہ من قبل, انہیں انبیاء کو قتل کیا ان لوگوں نے؟ ایک حدیث میں ہے, طلوع آفتاب سے غروب آفتاب تک صرف ایک ہی دن میں 40 نبیوں کو شہید کیا, 40 نبیوں کو بنی اسرائیل, ویسی قوم ہے یہ بدبخت قوم. تو اللہ میں فرماتے ہیں اے نبی ذرا سے پوچھو ان لوگوں سے, تورات میں سے لکھو ہے کہ انبیاء کو قتل کرو؟ ان کنتم مومنین, واقعتاً اگر تورات پر تمہارا ایمان ہے تو بتاؤ, صحیح صحیح بولو, پوچھو ہے نبی ان لوگوں سے. اچھا, انبیاء علیہ السلام کو قتل کرنا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بہت بعد, جیسے حضرت یوشع علیہ السلام, حضرت زکریہ علیہ السلام, حضرت یحییٰ علیہ السلام, مشہور انبیاء میں سے. باقی انبیاء علیہ نام ہمیں نہیں ملتا ہے, نہ قرآن میں نہ حدیث میں. پورے قرآن اور حدیث میں انبیاء علیہ السلام کا جو نام ہمیں ملتا ہے, 28 انبیاء کا نام ملتا ہے, اور کم و بیش 1,25,000 انبیاء علیہ السلام. بقیہ پر ہمارا ایمان ہے جتنا انبیاء دنیا میں ہے. خیر وہ چھوڑو, یہ تو بات کی بات ہے, ان برسوں کے بعد حضرات انبیاء کو کیا کیا ہے, ان لوگوں نے شہید کیا. کیوں؟ وہ انبیاء تورات کی تبلیغ کرتے تھے. اوہو, تورات کی تبلیغ کرتے ہو, ہم کو ہماری آزادی چھینتے ہو, آؤ تمہیں ہمیں قتل کر دو, شہید کر دو, ایسے شہید کر دیتے. ماننے کے لیے تیار نہیں تھے تورات. خیر, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ تو بہت بات کی بات ہے, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو, موسیٰ علیہ السلام سامنے ہیں, یہ جرم کم ہے حضرات انبیاء کو جو شہید کیا ہے, یہ جرم کم ہے, اس سے بڑا جرم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے تم لوگوں نے کیا ہے, اس سے بڑا جرم تم لوگوں نے موسیٰ علیہ السلام کے سامنے کیا ہے. وہ کیا؟ بیل کو تم نے خدا بنا لیا. ہمیں کسی چھوٹے کو یا کسی ہم عمر کو ایک گالی دیتے ہیں, ہمیں بیل کو بولتے نہیں, مجھے نہیں معلوم آپ لوگ سمجھ گالی دیتے کہ نہیں, بغیر سمجھے گے گالی دے, گالی دے تو سب دیتا ہے, بیل مار تمل میں بولتے ہیں, مار کیا مانا معلوم کیا؟ دنیا میں بیل بڑا بے وقوف جانور ہے, اس کا مطلب تو بڑا بے وقوف, تو وہ بے وقوف بولے بغیر بیل کر بولتے ہیں, ہمارے اولاد بھی بول دیتے ہیں جب ایسی حرکت کرتا ہے جو عقل کے خلاف ہے, بیل تمل میں بولتے ہیں. اصل بات وہ ہے, ویسے بیل کو خدا بنا لیا پاگلوں نے, ایسا بے وقوف جانور, اس بے وقوف جانور خدا بنایا تو یہ کتنے بڑے بے وقوف ہوں گے؟ اب پوچھو ان سے, اے نبی پوچھو, وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بالکل واضح معجزہ لے کر آئے. ہم کیا کہا, سب سے بڑی نعمت ان کو یہ ملی, فرعونیوں سے نجات ملی. ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ, اس کے بعد تم لوگوں نے گوسالے کو خدا بنا لیا, پرستش شروع کر دیا, حال یہ کہ تم بہت بڑے ظالم ہو. یہ سلسلہ وہاں سے چلا, یعنی گاؤ ماتا جسے گائے, یعنی گائے کا خود گائے کو خدا ماننا یا گائے کی پوجا کرنا وغیرہ, گائے کا پیشہ پینا, دیکھو ہم نے ہماری کیا نصیب ہے, ہمارا وزیر اعظم گائے کا پیشہ پیتا تھا سویرے سویرے, یاد ہے, نام دہرانے کی ضرورت نہیں, ویسے وزیر اعظم کو ہم نے وزیر اعظم بنایا انڈیا میں. کیا کر, جب ہمارے اعمال غلط ہو جاتے ہیں تو ایسا آدمی ہمارے اوپر حاکم بنتا ہے جو گائے کا پیشہ پہلے پیتا ہے, اٹھتے ہی وہ سب کو بولا پورے ہندوستان والوں کو, سب بولے گائے کا پیشہ پیو رہے ہیں. یاد ہے کہ نہیں, کہ نام لینا پسند نہیں کرتا ہوں اس وزیر اعظم. وانتم ظالمون, حالیہ کہ تم لوگ ظالم ہو. ظالم کہتے کیا, جو انوروں میں, اچھا قوم تم بھی کسی گالی دیتے ہوئے, شیر کو بولا ہے, گائے کو بولا ہے, نہیں بیل کو بولا ہے,
कौन सी बकरी और गंदगी गाली देगा किसी भी, बोलो। आम तौर से जो गाली देते हैं वो बैल, क्यों? बेवकूफी में सबसे मशहूर जानवर। तो मशहूर बेवकूफ जानवर को तुम लोगों ने खुदा बनाया है, तो तुम कितने बड़े बेवकूफ होंगे बाद तुम गाली मुंह। 18वीं शरारत। अब उन लोगों ने कहा तौरात लाओ, तौरात आया। अब तौरात सामने आने के बाद तुम लोगों ने माना नहीं, सामने सामने नहीं माना, मूसा अलैहि सलाम से साफ बोल दिया हम नहीं मानेंगे। हमने क्या किया, जबरदस्ती मनवाएंगे। हजरत दीन में जबरदस्ती नहीं ना बोलेंगे, बिल्कुल जबरदस्ती नहीं। आज भी लैसा अलैकुम फिद्दीन मिन हरज, यानी तलवार लेकर ये नहीं बोलेंगे कलीमा पढ़ो, इसे बोलते हैं जबरदस्ती दीन में दाखिल नहीं करेंगे। लेकिन दीन में आ गया तो अब जबरदस्ती आमाल पर लगाएंगे, नमाज पढ़ो। अल्लाह का बड़ा फजल, बड़ा फजल। इस्लामी हुकूमत नहीं है, वरना पता नहीं कितने मुसलमान जेलों में होते। इसलिए कि इस्लामी हुकूमत हो, एक मुसलमान नमाज नहीं पढ़ता है मालूम हो जाए तो उसे जेल में बंद। कब तक बंद? जब तक वह तौबा करके पक्का नमाजी नहीं बनेगा। अगर नहीं बनेगा तौबा करके तो मरने तक जेल में पड़ा रहेगा, वहीं मरेगा, वहीं सड़ेगा। इस्लामी हुकूमत। इमाम शाफी अलैहि रहमा के पास मालूम है क्या है, जो नमाज का पाबंद नहीं है, नमाज नहीं पढ़ता, एक कमरे में गलाजत भरेंगे गोबर पाखाना, ऐसे आदमी को उस कमरे में डालो। देखा, अल्लाह का कितना शुक्र अदा करेंगे तभी तब में, वरना क्या होता हमारा हाल। मस्जिदें काफ़ी होती, 10 गुना बड़ी बननी पड़ती। मस्जिद कदीम नहीं, ऐसी मस्जिद 10 गुना बड़ी बनी, जगह नहीं के बोलते 10 50 लिफ्ट लगे रहेंगे। क्यों? नमाज पढ़े ही नहीं तो सीधा जेल। इस्लामी मत ना होने में एक अल्लाह का बड़ा फजल हो गया। हमारे इस कमजोर दौर में, दज्जाल के फितने के दौर में, मैं तो बता दिया हज़रत ईसा अलैहि सलाम आएंगे तो हर मुसलमान नमाजी होगा, हर मुसलमान के चेहरे में दाढ़ी होगी, एक मुसलमान भी दाढ़ी नहीं मुड़ाएगा जब ईसा अलैहि सलाम आएंगे। एक दरगाह कहीं नहीं मिलेगी, एक मंदिर कहीं नहीं मिलेगा, और एक चर्च कहीं नहीं मिलेगा, ये खिंजीर कहीं नहीं मिलेगा। पूरी दुनिया में ढूंढ कर निकालोगे तो भी ये खिंजीर नहीं मिलेगा। ईसा अलैहि सलाम के आने की बरकत ये सब चीज़ें हैं। हर मुसलमान पक्का 100% पूरा मुसलमान नहीं होगा, एक हिंदू नहीं होगा, एक यहूदी नहीं होगा दुनिया में, नसारा पूरे के पूरे टोटल पक्के मुसलमान हो जाएंगे पूरे नसारा पूरी दुनिया में। जितने ना अंग्रेज जिसे हम बोलते हैं, सारे अंग्रेज 100% पक्के मुसलमान हो जाए। लेकिन यहूदी नहीं होगा, उस वक्त में भी यहूदी नहीं होगा। वैसी कौम है जिसका तस्करा चल रहा है, नसारा का तस्करा नहीं है, पूरे यहूदियों का तस्करा। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वही ज़खर नमी ताक़त मरफा नफ़ा को मतूर, उस वक्त याद करो जबकि हमने तुमसे एक अहद लिया, वरफा नफ़ा को मतूर, तुम्हारे सर पर कोह तूर को लाकर खड़ा कर दिया। मानो अब तौरात को, मानो, तुम्हारे मांगने पर हमने दिया है, अब मानो। उन्होंने देखे नहीं, ये चुप चुप पे ठकाने का ऐसा बोले, तूर का पहाड़ सर पर आ गया तो यहूदियों ने उस वक्त क्या कहा, ठकाने का आया वो सब गिरते गिरता नहीं तो पहाड़ और नीचे आना शुरू हुआ। अच्छा, शायद गिर ही जाए, फौरन का नहीं, हम ईमान लाते हैं, हम तौरात पर ईमान लाते हैं। वो पहाड़ फिर सीधा अपनी जगह चला गया। हाँ, हमें मानेंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं, खुजू मातिना कुम बिकुवा वस्माउ, लो लो उस तौरात को, तौरात को पूरी मजबूती के साथ और कान खोल के सुनो। कालू समीना, वो पहाड़ जब करीब हो रहा था, सबने कहा, सारे यहूदियों ने बनी इसराइल ने, हम ईमान ले आए। जैसे वो पहाड़ वहाँ चला गया, वासईना, हम नहीं मानेंगे, हम तो तौराती हर बात को झुटलाएंगे। कैसे कौम में देखो, कब लोग, ज़्यादा देर नहीं, वो उशरिबू फी कुलूबुहुमुल इजल बिकुफ्रिहिम,
बोलते नहीं, रगो रेशे में झूठ आ गया है तेरे जिस्म के। कोई जो झूठ बार बार बोलता है तो क्या बोलते हैं हम लोग, तेरे रगो रेशे में झूठ है। वैसे अल्लाह में बोलते हैं तुम्हारे रगो रेशे में गोसाले परस्तिशी का नशा चढ़ा हुआ है। वो शरीबु फी कुलूबिहिम अल-इज्ला बिकुफ्रिहिम कुल, ए नबी कहो बिसमा यामुरुकुम बिही ईमानुकुम, क्या यही तुम्हारा ईमान तुम्हें हुक्म देता है? यानी तुम लोग बोल रहे थे हम उस पर ईमान लाएंगे जो हम पर नाजिल हुआ है, नुमिनु बिमा उन्जिल अलैना, हम पर यानी तौरात पर हम ईमान लाएंगे। नबी अगर पूछो क्या पूछो, कुल बिसमा, बहुत बुरा काम है हम लोगों ने, यामुरुकुम बिही ईमानुकुम, तुम्हारा ईमान तुम्हें यही हुक्म देता है कि तौरात के सर के ऊपर आने के बाद मानने के बाद फौरन झूठ लाओ। इन कुंतुम मोमिनीन, सही मानों में ईमान वाले हो। आगे एक आयत आ रही है, जन्नत में जाना कहो तो यहूदी बनो, वकालू लन यदखुल जन्नत इल्ला मन काना हुदा, कहा उन लोगों ने हर जिस कोई भी जन्नत में नहीं जाएगा जब तक कि वो यहूदी ना बने। बोलते हैं अच्छा तो जन्नत तुम्हारे लिए रजिस्टर्ड है। देखो जन्नत अगर तुम्हारे लिए रजिस्टर्ड है और जन्नत दुनिया में नहीं मिलेगी, वो तो मरने के बाद मिलेगी, वो तो मरने के बाद मिलेगी। मौत पुल है जन्नत में जाने के लिए, मौत पुल है, जब तक मौत का मजा नहीं चखोगे जन्नत में कोई भी नहीं जाता है। तो अब क्या करो, मौत की तमन्ना करो। 1500 साल हुआ है आयत नाजिल होकर, आयत नाजिल होकर 1500 साल हुआ है, आज भी यही चैलेंज है यहूदियों के पास। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर वाकईतन जन्नत तुम्हारे ही लिए रजिस्टर्ड है तो मौत की तमन्ना करो, मौत की तमन्ना करो। जबान से बोलो हम मौत बहुत पसंद करते हैं, इतना बोलो, साहबा बोलते थे मेरे साथ, हजरत आते थे मेरे ससरे थे, हाफिज थे, आलिम थे, आज आप लोग देख रहे होंगे नहीं, 18 तारीख को वो उम्रे के इरादे से निकले मक्के मुकर्रमा, बार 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 बोलेंगे मैं बिल्कुल तैयार हूँ, मेरे ऊपर किसी का हक नहीं, बिल्कुल मैं तैयार हूँ जब भी मौत बुलावा आ जाए, और हर एक से बोलेंगे मेरे लिए हुस्न खातिमा करो, है ना, ईमान पर खातिमे की दुआ करो। हर एक से बोलेंगे, सिर्फ मौलवियों से नहीं, बड़े बड़े बुजुर्गों से नहीं, आवाम किस्म का आदमी, आम ही भी मिलता है उसे उर्दू भी नहीं मालूम है, लेकिन बोलेंगे हुस्न खातिमा के लिए दुआ करो, उसे मालूम होती हुस्न खातिमा का तो क्या करते। 18 को निकले, 19 को उमरा किया, क्यों पहुंचे, चारशंबे के दिन 19 को, तो उसके बाद उमरा कर लिया। उसके बाद 20 तारीख को जुमेरात के दिन फ़ोन किया और कहा कि यहाँ बहुत मुश्किल हो गया है मिलना, तो अभी मिला है सबसे पहले, मैं अभी फ़ोन मुझे आप ही को लगा रहा हूँ, मैं दामाद हूँ, जवई हूँ, हजरत ससरे थे मेरे, तो बहुत देर बात हुई फ़ोन में। फिर जुमेरात खत्म होकर जुमे के दिन सुबह से मैं सोच रहा था फ़ोन करूँ खैर खैरियत मालूम करूँ, गफलत मैं फ़ोन किया नहीं, हजरत कभी फ़ोन नहीं आया। यहाँ का हिंदुस्तान का ठीक 12, मक्के मुकर्रमा का ठीक 9:30, फजर की नमाज हरम में पढ़े, जिक्र किया, तिलावत किया, इशराक पढ़ा, बहुत देर तक तकरीबन 9 बजे ही कमरे को आए। आने के बाद दोस्त अहबाब से बैठे बैठे बातें कर रहे हैं, अच्छे अंदाज में बातें कर रहे हैं, कोई तकलीफ़ नहीं अल्लाह के फजल करम से। वो बोलते थे मुझे कोई बीमारी नहीं, बार बार बोलते 80/3 साल उम्र। शागिर्दों का शागिर्द हूँ मैं, वो भी मेरे उस्ताद हैं, लेकिन शागिर्दों के पास मैं पढ़ा, उनके शागिर्दों के पास। तो आखिरी वक्त 9:25 जो लोग साथी सामने थे बोल रहे हैं, उनके पास 2 बीरू, तिमरी में 1 बीरू, मेरे पास 1 बीरू, उनकी बीरू, तो दोनों की चाबी निकाला जेब से और हाथ में घड़ी थी, घड़ी निकाला, निकाल कर एक भाई एक साथी थे उनके पास दे दिया, कहा कि दामाद को पहुंचा देना।
उनकी दांत मसनूई थी, डुबले तो दांत भी हाथ से निकल दिया, हालांकि कभी नहीं निकलते थे, कभी नहीं निकलते थे। उनके तीन बेटे यानी तीन भाऊओं को भी नहीं मालूम जो दांत है वो डुप्लीकेट है, तीनों को नहीं मालूम, लेकिन निकालते थे, साफ करते थे। वो उस वक्त में निकाल दिया सबके सामने। निकालने के बाद बिस्तर में सीधा जैसे मैयत को लिटाया जाता है वैसे लेट गए, रूह निकले। 5 मिनट के अंदर इतना काम हो गया। जन्नतुल बकी में कयामत तक के लिए बर्बाद, कैसी मौत, हर एक को नसीब नहीं। और ऐसा मालूम होता है, मैं ये तो बोलता हूँ, फरिश्ते आकर बाजू बैठ गए हैं कि आप चाबी दे दीजिए और घड़ी भी निकाल कर दे दीजिए, जो दान थे वो भी निकाल लीजिए, अब लेट जाइए आप। इसलिए कि बुजुर्गों से किताबों में ऐसे किस्से आए हैं, इन्हें फरिश्ते आकर ये सारी गुफ्तगू किए हैं, इत्मीनान के साथ सब किए हैं, गोया आप लेट जाइए, हमको रूह निकालना है। तो लेट गए तो रूह निकल, और जाते वक्त मेरे बेटे ने पूछा, अब अब्बा बुलाते थे, नाना है लेकिन नाना को अब्बा ही बुलाते थे, मुझे अब्बू बुलाते हैं मेरे बच्चे, अब्बा वापस ही कब है? तो कहा कि वापस ही नहीं रहे बेटा, वापस ही नहीं। यूं कहा, उनके दो बेटे मेरे दो बेटे छोड़ने के लिए गए थे एयरपोर्ट, तो कहा कि भाई तुम लोगों को बड़ी तकलीफ हो गई, बार बार किसी को भी वो तकलीफ देना नहीं चाहते थे, दूसरों की खिदमत चाहे छोटा हो करने के लिए 24 घंटा तैयार रहते थे। तो गाड़ी में बोल रहे हैं, वापसी में आप लोगों को तकलीफ उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यानी मुझे बुलाकर ले जाने के लिए गाड़ी लेकर आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी को समझ में नहीं आएगा बात, जब इंतकाल होगा सबको समझ में। यानी दो ही दिन थे, चार सुबह और जुमेरात, जुमे के दिन अल्लाह प्यारे, कम से कम 500 मरतबा मेरे पास बोले होंगे, वाह करो अल्लाह मेरी रूह जुमे के दिन निकल, बराबर जुमे के दिन रूह निकल। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल इन कानत लकुम अद्दारुल आखिरतु इंदल्लाहि खालिसतन मिन दुनिन नास, ए नबी कहो उनसे, अगर वाकईतन जन्नत तुम्हारे ही लिए है अल्लाह के पास और लोगों के लिए नहीं है, मिन दुनिन नास किसी के लिए नहीं है, तो फतमन्नाउल मौत, सिर्फ मौत की तमन्ना करो, मुझे मौत बहुत पसंद है, मुझे मौत बहुत पसंद है। खालिद बिन वलीद याद है, कुफार के सामने ललकारा है, खालिद बिन वलीद के साथ 60 आदमी और कुफार की तादाद 60,000। जंग शुरू होने से पहले क्या कहा, तुम लोगों को जैसा शराब में मस्ती है हमको वैसे ही मौत में मस्ती है, शराब से जैसे तुम खुश होते हो वैसे ही मरने से मुक्त, हम मरने के लिए आए, तुम शराब पीने के लिए आए। ये जुमले में सबकी हिम्मत हार गई और बहुत लड़ाई लंबी थोड़ी नहीं हुई, थोड़े देर में पूरा मजमा भागा। खालिद बिन वलीद फातेह होकर वह नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गए। हमें 60,000, हम 60 आदमी, मैं आता नहीं हूँ। सबसे पहले तो हजरत खालिद बिन वलीद ने कहा, भाई कौन चलोगे, वहाँ जाना है? कहा मैं जाऊँगा, और औरत नहीं है, मैं अकेले जाऊँगी, बिल्कुल अकेले जाऊँगा या रसूल अल्लाह, सब मुर्दे हैं, मुर्दों के लिए क्या ज़रूरत है मजमे की? यूँ फरमाए, नहीं कुछ ले लो, ठीक है कुछ ले लेता हूँ, 6 इन्हें मुझे मिलाकर 6, नहीं और कुछ ले लो, तो कहा 10, नहीं और कुछ ले लो, कहा 60, इसलिए कि वो 60,000 है। कहा अच्छा ठीक है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ठीक है अब 60 जाओ, यानी अरे तुम 60 जाते हो क्या होगा, मालूम है रहमत दुआलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ये जो 60 है 60 लाख से कम नहीं है मेरे सहाबा, दुश्मनों के मुकाबले में एक एक भी पहाड़ है। वलन यतमन्नहु अबदम बिमा कद्दमत ऐदीहिम, हरगिज ये लोग मौत की तमन्ना नहीं करेंगे, इसलिए कि गुनाह इतना कर लिया है मौत से वहशत होगी। 1500 साल हुआ, यहूदियों में से हर यहूदी आयत पढ़ा है, बहुत से यहूदी बड़े बड़े उलमा हैं आज भी, आप लोग ताज्जुब होगा,
सिर्फ कुरान के हाफिज नहीं, बुखारी शरीफ के हाफिज हैं, यहूदियों में हैं यहूदी। पता नहीं ये आए तो उन लोगों के सामने हमारे से बढ़कर है। आज भी एक यहूदी ये नहीं बोलेगा हमें मौत की तमन्ना है, अल्लाह में बोलते हैं ना हरगिज नहीं करेगा, तो चुपके चैलेंज बोलते नहीं, चैलेंज के लिए एक यहूदी खड़ा हो जाए आज भी नहीं बोलेगा। जानते हो क्यों नहीं बोलेगा? वो जानता है अगर मैं मौत की तमन्ना करूंगा 7:23 अब, अगर मैं मौत की तमन्ना मैं करता हूं यूं बोलेगा 7:24 को नहीं देखेगा, उसे यकीन है। जैसे ही मैं जबान से कहूंगा कि मुझे मौत से बड़ी मोहब्बत है, बड़ी तमन्ना है, फौरन मरूंगा, उसे यकीन है, इसलिए नहीं बोलेगा, आज भी नहीं बोलेगा। हाँ, इन्हें इस कुरान पाक पर उसे इतना अकीदा पक्का और सच्चा है, अल्लाह हमको कम से कम वो नसीब फरमाता। होना तो बहुत दूर का है, साहबा जैसे यकीन चाहिए। यहूदी जानते हैं सिर्फ जिद में, जैसे अल्लाह ताला ऊपर कह दिया, सिर्फ जिद में, हसद में, हम लोग बनू इस्माइल में आ गए, बनू इसराइल में होते तो हम जरूर ईमान लाते। ये जलन खानदानी असबियत जिसे बोलते हैं, असबियत बहुत बुरी बात है। हज़रत रहमत दुआलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमा गए, 7 लाख सहाबा में काले गोरे भी हैं, अबुशी भी हैं, कुरैशी भी हैं, मालदार भी हैं, गरीब भी हैं, गुलाम भी हैं, आज़ाद भी हैं, औरत भी है, मर्द भी है, सब हैं। जैसे ही रू निकली सबसे पहले क्या चीज़, मिन्ना अमीर व मिनकुम अमीर, असबियत आ गई। क्या मुहाजिरीन में से कमीर होगा, अंसार में से कमीर होगा? सबसे पहली चीज जो सहाबा में वजूद में आई वो फौरन हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के कान में पड़ते ही हजरत अबू बकर का जल्दी चलो, देर करेंगे तो खिस्सा खराब हो जाएगा। देखते ही सब सहम गए, मुंह बंद कर दिया। बड़ा मजमा बैठा हुआ है अंसार मुहाजिरीन का, क्यों क्या बात है? मुंह नहीं खुल रही है, अगर उमर है देखो। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हदीस बयान किया, अल आइम्मतु मिन कुरैश, खलीफा कुरैश में से होगा, इन अंसार में से नहीं। मैंने हदीस सुना, हदीस सुनते ही हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, आप हाथ बढ़ाएं, मैं बैत करता हूँ आपसे, आप खलीफा हैं। कि इसकी मजाल उस मजमे में सब धड़ा धड़ आए और सबने बैत कर लिया, आपका अमीरुल मोमिनीन खलीफतुर रसूल है। ये चीज़ उनके अंदर आई, आज भी है नहीं लाए। देखो अंग्रेज के बारे में तो आप लोग सुने होंगे, ईसाई बनाना सुनते हैं कि नहीं सुनते? आज से लेकर मेरी हयात तक आप लोगों को मौका देता हूँ, ये एक वाकया अल्लाह का ये बयान कर दो, यहूदियों ने तबलीग करके किसी को यहूदी बनाया, किसी को यहूदी नहीं बनाएंगे, किसी को यहूदी नहीं बनाएंगे, यानी यहूदी बनाकर देखो हमारे पास इतना बड़ा मजमा है ये बोलने के लिए यहूदी आज भी तैयार नहीं। क्यों? हमें हमें हमारे साथ कौन भी जुड़ूंगा, यहूदी किसी के साथ शादी नहीं करेगा, यहूदी यहूदी से ही शादी किसी से नहीं मिलेगा, मामला तो सबसे करेगा, अब तो पूरे सबसे पूरी दुनिया से कर रहा है। वल्लाहु अलीमुन बिज़्ज़ालिमीन, और अल्लाह तबारक व तआला खूब जानते हैं ज़ालिमों को। दुआ फरमाए अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बताए हुए अहकामात पर दिलो जान से अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जब ताअत पर आदमी लगेगा मौत की मोहब्बत उसे आएगी, वरना मौत से वहशत होगी, मौत से डरेगा। अल्लाह इन औलिया, सुनो कान खोल के, अल्लाह में बोलते हैं जो अल्लाह वाले हैं उन्हें कोई खौफ नहीं आगे क्या होगा, और पीछे जो बिल्डिंग है, जायदादें, बीवी बच्चे सब छोड़े हैं, इनका क्या होगा, कोई गम नहीं होगा, कोई गम नहीं होगा। यानी पूरी दुनिया से उसे नफरत, मौत का प्याला पीना उसके लिए बड़ा ही महबूब होगा। अल्लाह हम सबको मुकद्दर फरमाए।
الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين एक बात भूल गया, नमाज की सुन्नतों का आप लोग भी याद दिलाते नहीं। कहा वो सुबह हम ना करना होता नहीं, वो आप बोल डालते हमें सुन लेते, फिर करें ना तो एक गुना ना, उसका से याद भी दिलाते नहीं हमें। आ जाएगा यार, देखो कलीमे पर मौत की ख्वाहिश हम में से हर एक को क्या वो भी बोलती नहीं, कहाँ आवाज़ जाती नहीं, माइक को बराबर। मरते वक्त कलीमा नसीब हो हम में से हर एक को ख्वाहिश है, एक बात बोलता हूँ अगर मान लेंगे तो यकीन नसीब हो, मानेंगे। बात मेरी नहीं, आका की है, रहमतुल दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की। जो आदमी मिसवाक का पाबंद हो जाए, बगैर मिसवाक के वजू न बनाए, मौत का वक्त जब आएगा मलकुल मौत बाजू बैठकर कहेंगे कलीमा पढ़ लो, रूह निकालना है। हजरत मिसवाक कैसा हजरत, वो ब्रश को तो बोलो हजरत में ले लेता हूँ 25 रुपये, 40 रुपये का जो भी ले लेता हूँ, ब्रश भी ले लेता हूँ 100 रुपये 200 रुपये का, ये 5 रुपये का मिसवाक ले लो को लगाने कैसा की दिक्कत ना हजरत, मुसलमान का हाल ये। और पेस्ट और ब्रश लगाएंगे तो फरिश्ते आएंगे नहीं, भाई कलीमा पढ़ लेना, मिसवाक करेंगे। देखो रहमत दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नींद से बेदार होते ही मिसवाक फरमाते थे, ये सुन्नत अलग है। और जब वजू बनाते उस वक्त अलग मिसवाक करते थे, बेदार होते ही मिसवाक फरमाते थे, फिर वजू बनाने के लिए जब जाते वो तहज्जुद की नमाज के लिए उस वक्त फिर वजू का मिसवाक अलग करते थे। तो सोकर उठने पर एक मिसवाक करना सुन्नत है, वजू में मिसवाक करना एक सुन्नत है। और एक बात सुनाई देता हूँ, अब वो सुन्नत कौन कहाँ तक सुनाया हूँ मुझे याद नहीं, 5 ही हुआ, अच्छा ठीक है, बाकी 5 सुना देता हूँ। क़याम की कुल 11 सुन्नतें हैं, 5 हो चुकी हैं, 5 को भी दोहरा देता हूँ एक मिनट में से। उससे पहले एक बात सुना देता हूँ, ये जो मुसल्ला बिछाते हैं मेहराब में, मेहराब बनाते ही इसीलिए कि इमाम वहाँ खड़े नमाज पढ़े। हाँ गर्मी बहुत ज़्यादा है हजरत, होता नहीं पीछे मुसल्ला बिछाओ यहाँ पढ़ेंगे हजरत, हमें कहाँ कहाँ जाते मतलब अस्पताल को भी, हम भी क्या भी फैन भी नहीं क्या भी नहीं, घंटे घंटे खड़े रहते इमाम साहब के पीछे, कितना खड़ना है सो ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा वरना 7 मिनट 4 वक़्त वाली नमाज में, नहीं तो 8 मिनट। वो 7-8 मिनट अल्लाह के दरबार में खड़े होकर नमाज पढ़ने की हिम्मत नहीं है इमाम साहब को, नहीं हजरत होता नहीं हजरत मैं बाहर रहूँ। ऐसा बोलने वालों से मेरी एक दरख्वास्त, कौन ऐसा बोल देंगे अगर ये मजमे में ही कर बोले, उनसे एक दरख्वास्त क्या अगर बोले तो तुम्हारे पूरे गाढ़े पसीने की जो कमाई है वो लाकर इमाम साहब के पास डाल को हजरत, ये सीधा लो हजरत, ये सीधा लो हजरत, कर बोलो आप वो काम करो नेकी मिलेगी कयामत तक मिलेगी। इमाम साहब को बोलने को उनको पाबंद बना लो, तुम बाहर हाथ में करो मकरूह है। मेहराब बनाते इसीलिए कि इमाम वहीं खड़े, पीछे नहीं आना चाहिए, कितनी ही गर्मी हो अरे कितनी देर खड़ना है, अरे जब खड़े हो जाए तकबीर तो पता ही ना चले कि हम क्या कर रहे हैं, गर्मी है कि सर्दी है पता ही नहीं चलना चाहिए। खैर अब 5 सुन्नतें जो सुना चुका हूँ फिर से दोहरा देता हूँ, सीधा खड़ा होना यानी सर को पस ना करना। नंबर 2 दोनों पैरों के दरमियान 4 फासला रखना। नंबर 3 तकबीर तहरीमा के वक्त दोनों हथेलियों को क़िबले की तरफ करना। नंबर 4 उंगलियों को अपनी हालत पर रखना, ना मिलाएं ना खोलें कुछ भी नहीं जैसा ही हो। तकबीर कहते वक्त दोनों हथेलियों को कानों तक उठाना, 5 हो गए। अब तकबीर कहने के बाद इसे बाएं हाथ की हथेली की पुश्त बोलते हैं, पुश्त का तो पीठ, हथेली इसे बोलते, इसे पुश्त बोलते हैं। बाएं हथेली के पुश्त पर दाएं हथेली को रखना, एक सुन्नत ऐसा रखना, कितने हुए
पीछे, छोटी उंगली और अंगूठे से हल्का बनाना, हल्का बनाकर गट्ठे को पकड़ना, कितने हुए, तीनों उंगलियों को मिलाकर कलाइयों पर बिछा लेना, कितना हुआ। उसके बाद हाथ को नाफ के नीचे बांधना, शवाफी के पास नाफ के ऊपर है, और एक ही नहीं टी एन टी जे उन्हें यहां बनेगा, उसे छोड़ा दो, हमें जरूरत नहीं है। शाफी हैं तो नफ के ऊपर, हनफी हैं तो नफ के नीचे, दोनों हदीस पे है, दोनों सही है, दोनों हदीस सही है। ऐसा क्यों? इसलिए कि जो वसवसे आते हैं नमाज में, नमाज में वसवसे आता है कि नहीं आता है? बहुत से आकर बोलते हैं हजरत नमाज में पूरा, नमाज पूरा वसवसे में गुजर जाता है। तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक तरीका सिखाया, क्यों? वसवसा नीचे से ऊपर को आता है, वसवसा नीचे से ऊपर को आता है, ऊपर से नीचे नहीं। तो वसवसा जो ऊपर नीचे से ऊपर जो जाता है, हाथ यूं बांध देंगे तो उसे रोक लेता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत में एक एक हिकमत है, मामूली नहीं कोई सुन्नत। अब उसके बाद सना पढ़ना, उसके बाद सना पढ़ना, इमाम है तो नहीं पढ़ना, इमाम है तो हमें, हमको नहीं पढ़ना है, लेकिन उस वक्त पढ़ना है जब इमाम के साथ हम तकबीर बांधें। क्यों? सिर्री नमाज में इमाम से क़िराअत शुरू कर देंगे, जहरी नमाज में भी क़िराअत शुरू करेंगे, क़िराअत शुरू करने के बाद सना पढ़ना गुनाह है। जो अमल सुन्नत है उस वक्त में सुन्नत है, अब क़िराअत के पास आए तब तो खाली रकात बनकर खड़े हो जाएंगे, सना नहीं पढ़ना, वैसे नमाज पूरी कर लेंगे। दुआ फरमाए अल्लाह ताला हम सबको नसीब फरमाए।